एक गाय ने मेहनत से माल्टों का बाग लगाया। कुछ ही दिनों में बाग सरसब्ज हो गया और फल लगने लगे। पहले माल्टे सब्ज थे, फिर पककर खूबसूरत नारंगी हो गए। गाय खुश हुई और सोचने लगी कि सबको बांटेगी। अचानक एक दिन आसमान पर शोर हुआ। बहुत सारे तूती बाग पर आ धमके। तोतू ने बाग पर हमला किया और माल्टे खाना शुरू कर दिए। गाय बेचारी कुछ न कर सकी, बस देखती रह गई। सारा बाग खाली हो गया, माल्टे खत्म हो गए। गाय अफसुर्दा थी, मगर दिल में अगली फसल की उम्मीद बाकी थी। लेकिन अपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।